एक जगह है जिसका नाम है तरनी, और तरनी रंगिया जो एरिया है वहाँ से 6 किलोमीटर की दूरी पर है जहाँ ये दूसरा रास आप लोगों को दिखाएंगे आज, रास मेला। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊपर से नीचे दिखा रहा हूँ। बने रहिएगा वीडियो में मेरे साथ, आप लोगों को बिल्कुल मजा आने वाला है। राखो मित्र मुख मोड़ना जाना ले दिया मी सचिव जो है उनकी तरफ ये रास मेला के बारे में। अपना ভাল নাম তো? মোর নাম লিটন কলিতা। লিটন কলিতা দেবে অকমান রাখর বিষয়ে, মানে তরণী রাখর বিষয়ে অকমান কই দিব। 9 দিনিয়া বর্ণাঢ্য কার্যসূচীৰে আমি তৰণী বাৰবাৰী ৰাস মহোৎসৱ উদযাপন কৰিছোঁ। আজি 2 নম্বৰ দিন সূৰ্য পাহাৰ সদৃশ এটা মণ্ডপ তৈয়াৰ কৰিছোঁ। লগে লগে আৰিমত্ব ঘৰ, আমাৰ এটা ঘৰ আছে, সেই আৰিমত্ব ঘৰটোক আমি সুৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰী পক্ষক আমি আহ্বান জনাইছোঁ আমাৰ ৰাস মহোৎসৱৰ জৰিয়তে। লগতে আপোনাৰ লোকেল যিখিনি মানুহ আছে বা আমাৰ অসমৰ ৰাইজক এটা এৱাৰনেছ দিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। আমি আহ্বান জনাইছোঁ অসমৰ ৰাইজক। লগে লগে আমাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্য, সাংস্কৃতিক কাৰ্যসূচী আছে, নাগাৰা নামৰ পৰা ওজাপালিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি আমাৰ শিল্পী জগতৰ আমাৰ আচুৰ্য বৰপাত্ৰকে আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন শিল্পী আমি আমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। গতিকে আমি অসমৰ ৰাইজৰ সহযোগিতা বিচাৰিছোঁ আৰু আপোনাকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ আপুনি আমাক সহযোগিতা কৰাৰ বাবে। গতিকে ভৱিষ্যৎ দিনতো আপোনাৰ সহায় সহযোগিতা আমি কামনা কৰিছোঁ। মই ৰাইজক আপোনালোকৰ গোটেই ৰাস তথা আপোনালোকৰ যিখিনি এক্সিবিশ্যন আপোনালোকে কৰিছে, মানে সূৰ্য পাহাৰ অসমৰ এটা গোৱালপাৰা ডিষ্ট্ৰিক্টত আৰু লগতে আপোনালোকৰ আৰিমত্ব ঘৰ, এই সকলোবিলাক আমি দেখুৱাই দিম। লগতে যিবিলাক আপোনালোকে মেলা এৰেঞ্জ কৰিছে এই সকলোবিলাক আমি এই ব্লগৰ জৰিয়তে দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম। তো আমাৰ এইটো এটা সৌভাগ্যৰ কথা যে আজি আমি দ্বিতীয়খন ৰাস মেলা চাবলৈ আহিছোঁ নলবাৰীৰ পিছতে। এইটো তৰণী ৰাস মেলা নইজ আহি আছে, চ' উই আৰ ভেৰি চৰি বিকজ মেলা মে এচা হতা হি হে। তো এয়া কমিটিৰ যোন মেম্বাৰ হয় তেখেত কোষাধ্যক্ষ ট্ৰেজাৰাৰ নিপম ভূঞা, ইয়াৰে লোকেল মানুহ হয়, তেখেতৰ পৰা আমি জানিম এই আৰিমত্ব বৰ এক্সিবিট কৰিছে তাৰ বিষয়ে আৰু এই ৰাসখনৰ বিষয়ে কিছু তেখেতৰ পৰা জানি লওঁ। নমস্কাৰ, আমাৰ এই ৰাস মহোৎসৱ আপোনাৰ এইবাৰ 88তম বাৰৈ ৰাস মহোৎসৱ হয়, সেইখন আমাৰ 4টা চুবুৰীৰ লগ লাগি ৰাস মহোৎসৱখন পাতিছিল আৰু এতিয়া এইখন আমাৰ ৰঙিয়াৰ ভিতৰত নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত উল্লেখযোগ্য এখন ৰাস হৈ পৰিছে। আমি বিশেষকৈ ইয়াতে বহুতকেইটা চেলফি পইণ্ট বনাইছোঁ, লগতে আমি এই আৰিমত্ব গড়টো আমি বনাইছোঁ। এই আৰিমত্ব গড়টো এটা ইতিহাস আছে যে এই আৰিমত্ব গড়টো বনাইছিল আৰু আৰিমত্ব ৰজাৰ ৰাজধানী জনা যায় যে চিলফি কৰি ঠাইটুকুৰত আছিল। কিন্তু দুখৰ বিষয় যে আজি বহুদিনৰ পৰা এই গড়টো অবৈধভাৱে দখল কৰি আছে আৰু ইয়াতে গছ গছনিবিলাক কাটি নিষেধ কৰি আছে, অবৈধভাৱে ঘৰ বনাই আছে, মন্দিৰ মছজিদবিলাক বনাই পিনে ঘৰটো দখল কৰি আছে, যাৰ বাবে আমি ৰাস কমিটি হ'লেও এটা প্ৰয়াস কৰিছোঁ যে ৰাইজৰ পৰা আমাৰ এই ঘৰটো আমাৰ অসম তথা ৰঙিয়াৰ এটা ঐতিহাসিক সম্পদ হয়। মানে ৰহেগা মেৰে সাথ ভিডিঅ' মে অন্ত তক আপোনালোকক বুজাবলৈ ৱালা হে। स्टेप बाय स्टेप एक एक करके हम दिखाएंगे। अभी अंतर करेंगे, गेट में पहुंचे हैं, गेट थोड़ा सा दिखा देता हूं आप लोगों को। ये है एंट्रेंस, देख लीजिए कितना बढ़िया से, ये एक्चुअली परमानेंट एंट्रेंस है ये मंदिर का। मंदिर का नाम क्या बताया? ये तरणी हरि मंदिर। तरणी हरि मंदिर, बढ़िया बढ़िया, एकदम सेल्फी पॉइंट बना के दिए हैं। देखिए ऐसा और बहुत सारे सेल्फी पॉइंट लगा के रखे हैं, सच में बहुत मज़ा आता है। लेकिन आप लोग देखते रहिएगा, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए आर्टिस्टिकली आर्टिफिशियल है लेकिन पूरा नेचुरल दिखता है, ऐसा बहुत सारे चीज़ें लगा के रखे हैं, हम आगे आगे जाके दिखाएंगे। मेन एंट्रेंस से अंदर आने के बाद ये देखिए कितना बढ़िया से एंट्रेंस गेट बनाए हैं, मतलब पहाड़ का। हम लोगों ने पहले एक सूर्य पहाड़ का वीडियो दिया था तो वहाँ देखे थे आप लोग वो सूर्य पहाड़। ये सूर्य पहाड़ को एग्जीबिट किए हुए हैं, देखिए कितना सुंदर है। एक बहुत बढ़िया सा शिवलिंग भी यहाँ बना के रखे हैं। चलिए हम इस गेट से एंटर करेंगे, अंदर जाएंगे। बी विद मी इन दिस वीडियो टिल द एंड, आप लोगों को सच में बहुत ही मज़ा आने वाला है। इंडिया का एक एनजीओ है, वो लोगों ने ये मूर्ति को दान किए हैं यहाँ। आगे देखिए पूरा एग्जिबिट किए हुए हैं, कृष्ण लीला हो रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है मेन मंदिर हरि मंदिर जो हमने बताया पहले। ये देखिए श्री कृष्ण का रथ यात्रा
जो एक कोई प्रांजल कलिता करके तरली का यहाँ का लोकल आदमी है, उन्होंने ये दान किए। लाचित बरफुकन का हम लोगों ने वीडियो पहले भी पब्लिश किए थे, तो उनका भी एक स्टेचू यहाँ लगा के रखे हैं। देखिए कितना सुंदर आर्ट है। अभी मैं थोड़ा सा थोरोली आप लोगों को दिखा दूंगा, बने रहिएगा वीडियो में। ये पूरा मंदिर देखिए इतना सुंदर है, यहाँ आने से पूरा सुकून मिल जाता है। और ये एक्चुअली किसी ने अनुदान पे बना के दिए हैं। हरिशरण कलिता और प्रवीण मुक्ति योद्धा यहाँ का लोकल, उन लोगों के स्मृति में ये हरि मंदिर जो है बना के दिए हैं। बहुत ही सुंदर मंदिर है, सच में मज़ा आ गया यहाँ आके। चलिए थोड़ा सा मार्केट मेला में, मार्केट तो देखना ही पड़ेगा, थोड़ा सा मार्केट देख लेते हैं, फिर नेक्स्ट हम लोग है हावली रास मेला दिखाने की कोशिश करेंगे आप लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं, मार्केट देखते हैं। ये है वाणिज्य मेला, तो थोड़ा अंतर करेंगे मार्केट में, देखेंगे क्या क्या स्टॉल लगे हुए हैं यहाँ। एकदम गरम गरम पूजा में अगर जलेबी नहीं होगा तो कैसे चलेगा। मेला में आके अगर मिठाई नहीं खाएंगे तो कैसे काम हो जाएगा। जलेबी तो जलेबी है नंबर वन में, बाकी मिठाई भी खाना पड़ेगा ना। सोन पापड़ी, वेरी गुड। यहाँ नेशनल ट्रेड एक्सपो भी हुए हैं, तो हम अंदर जाके देखेंगे क्या क्या स्टॉल आए हुए हैं। तबरी का जो हम लोगों ने रास दिखाया था आप लोगों को, वो चलेगा 13 दिन और यहाँ जो है 9 दिन चलेगा। কেটলি পিঠা বনাই আছে, এই কলসটো আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে। কেটলি পিঠা আনিছে, ভাল কৰিছে। নাৰিকল আছে, কিসমিস। এটো নাম কি? এটো খীৰ পিঠা বুলি কয়। খীৰ পিঠা, এইটো খীৰ পিঠা চাই লওক। দেখি ইসকো খীৰ পিঠা বলতে হ্যাঁ। गमछा असम का मेन चीज है इसी, हाँ ट्रेडिशनल, तो इसी से लोगों को सम्मान किया जाता है। भूख लगे तो पूरा रास मेला देखते देखते अगर भूख लगे तो यहाँ ये इतना बढ़िया स्टॉल लगा के रखे हैं। आइए अंदर जाइए और पूरा मजा उठाइए इसका। मीना बाजार लेके जा रहे हैं आप लोगों को, चलिए मेरे साथ बने रहिए, मजा आएगा। मीना बाजार में थोड़ा सा एंजॉय करेंगे। चलिए यहाँ से हम लोग एंटर करेंगे मीना बाजार, चलते हैं देखते हैं क्या क्या मीना बाजार में राइस आए हुए हैं, हम एक्सपीरियंस करेंगे उसका भी। चलिए एंटर करते हैं। हम पहले पेरिस व्हील में जाएंगे और उसके बाद ये ब्रेक है।
परीक्षा करा भाग्य लॉटरी भाग्य परीक्षा लगे चक्री में उठेंगे आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा ऊपर से दिखाएंगे इसका मजा लेते हैं 50 रुपया करते हैं तो लोग नहीं नहीं अभी अकेले अकेले मुझे क्यों उठाएगा पता नहीं देखिए मैं अभी यहाँ आके रुका हूँ और कोई दूसरा लोग आएगा तभी हमको उठाएगा इसको इंग्लिश में बोलते हैं फेरी स्विच दूसरा वीडियो में मिलेंगे हावली का जो वीडियो है हावली का जो राज है वो राज मेला हम लोग दिखाएंगे तो आप लोग वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके फैमिली मेम्बर बन जाइएगा ताकि आप लोग सभी राज मेला का वीडियो देख पाओ ये देखो बढ़िया अच्छा मस्ती मस्ती ये देखिए एक टीम लोग आके मुझे ज्वाइन किए हैं तो हम दोनों घूमेंगे पूरा है ना 4-5 चक्कर लगाएंगे ये चक्री से है ना ये ऊपर आ गए देखो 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 पूरा एकदम मिडिल में रुके हैं तो डरने की क्या बात है आराम से क्या मजा आता है अरे वाह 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 बार दिखा लेता हूँ चाउमीन से रोस्ते चिकन ने पोक बैठो चिकन ने से पोक पोक से बढ़िया ये पान वाले एक्सेप्शनल पान वाला ये मेले में देखने को मिल रहा है क्या क्या पान बनाते हैं क्या क्या पान बनाते हैं हर पान है मुझे भी खिलाइए एक पान ये तो कोई न्यू इंडियन फास्ट फूड लगे हुए हैं यहाँ थोड़ा सा कुछ चाय कॉफ़ी पी लेते हैं फिर निकलेंगे ये मेला से कुछ चाउमीन वगैरह खा लेते हैं उसके बाद वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं मिलते हैं जल्दी ही आप लोगों से दूसरा एक वीडियो में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा स्टे सेफ स्टे कंफर्ट टेक केयर बाय बाय